الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد قابل احترام بزرگو عزیز دوستو نوجوان ساتھیو اور پردے سے سننے والی معزز مائیں اور بہنیں دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے مختصر وقت میں ایسی بات جو ہم لوگوں کے لیے مفید ہو کہنے سننے کی اور عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ اندازہ ہوا کہ خواتین بھی کافی تعداد میں ہیں ماشاءاللہ، اور انہوں نے سیرت سے متعلق جو سوالات کا مقابلہ تھا کوئز تھا اس میں بھی حصہ لیا ہے، بہت اچھی بات ہے اور بڑی اچھی کوششیں ہیں سیرت کے پیغام کو عام کرنے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ہدایت کا سر چشمہ قرآن مجید کو بنایا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی یہ سنت اور عادت رہی ہے کہ اللہ نے کبھی بھی اپنا کوئی پیغام اپنے بندوں تک ایسا نہیں نازل فرمایا کہ جو کسی پیغمبر کے بغیر ہو۔ دنیا میں جو بھی اللہ نے پیغام بھیجا، چاہے وہ ایک مکمل کتاب و شریعت کی شکل میں ہو یا ایک کسی چھوٹے سے صحیفے کی شکل میں ہو، اللہ نے وہ پیغمبروں کے ذریعے سے اس دنیا میں بھیجا ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہتے تو کوئی اور طریقہ بھی اختیار فرما سکتے تھے، لیکن اللہ نے کوئی اور طریقہ اختیار نہیں فرمایا، کیونکہ انسان جو ہے وہ سیکھنے کے لیے کتاب کے ساتھ ساتھ شخصیت کا محتاج ہے، اور یہ بات زندگی کے ہر شعبے کے اندر ہے، زندگی کے ہر شعبے میں یہ بات ہے۔ ڈاکٹری پڑھتے ہیں تو تقریباً 4 سال شاید ایم بی بی ایس والے پڑھتے ہیں، 5ویں سال جو ہے اس کو ہاؤس جاب کہتے ہیں یا انٹرنشپ کہتے ہیں، کہ جس کے اندر 1 سال باضابطہ ڈاکٹروں کے ساتھ رہ کر کے پریکٹس اور مشق کرنا پڑتا ہے۔ پھر اس کے بعد بھی جو ڈاکٹر سینئر ڈاکٹروں کے ساتھ جتنا وقت لگاتا ہے اتنا ماہر بنتا ہے۔ ہمارے شہر کے ایک معروف قلب کے ماہر ہیں، ان کے والد بھی، ان کی والدہ بھی ڈاکٹر رہی ہیں، تو تھوڑے دن پہلے ہی انہوں نے مجھ سے کہا، گاڑی میں تھے، اس جگہ سے آ رہے تھے، تو کہنے لگے کہ والد صاحب نے مجھے باوجود اس کے کہ بہت کم تنخواہ تھی مگر نمس میں سینئر ڈاکٹروں کے ساتھ کئی سال کام کرنے کے لیے پابند کیا مجھے، حالانکہ پرائیویٹ طور پر پریکٹس میں ہم کمائی بھی کر سکتے تھے، دواخانوں میں بھی کام کر سکتے تھے، وہاں بھی تنخواہیں مل سکتی تھیں، مگر والد صاحب نے سختی کے ساتھ کہا کہ نہیں، ابھی کئی برس تک وہاں کام کرنا ہے۔ تو وہ بھی فرمانے لگے کہ بھائی آدمی جو سینئر ڈاکٹروں کے ساتھ رہ کے سیکھتا ہے وہ آدمی کسی اور طریقے سے نہیں سیکھ سکتا، اور کہنے لگے کہ آج کل یہ مزاج نہیں ہے، آج کل یہ ہے کہ تھوڑے دنوں میں ڈگری مل جاتی ہے تو پھر وہ خود سے ہی مستقل بن جاتے ہیں، اور ایسی صورت میں بسا اوقات ان کے ذریعے سے نقصان کی شکلیں بھی ظاہر ہو جاتی ہیں۔ تو یہ بالکل ایک پکی بات ہے، اور زندگی کے ہر شعبے میں ہے، انسان اگر بڑھئی بننا چاہے تو ماہر بڑھئی کے ساتھ اس کو بیٹھنا پڑتا ہے، میکانک بننا چاہے تو میکانک کے ساتھ بیٹھنا پڑتا ہے، ہاں اس کے ساتھ بیٹھ کے آدمی سیکھتا ہے۔ تو زندگی کے ہر شعبے میں یہی معاملہ ہے، دین کے معاملے میں بھی ایسا ہی ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے پیغمبر ضرور بھیجے، ان پیغمبروں نے عمل کر کے بتایا کہ اللہ کے احکام کیسے ہیں، اللہ کے احکام پہ کیسے عمل کرنا چاہیے۔ قرآن مجید کہتا ہے نماز پڑھو، بار بار کہتا ہے اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، نماز قائم کرو،
अब नमाज कैसे पढ़ना है, अगर खुदा ना खास्ता हदीस को हटा दिया जाए और हुजूर की सीरत मुबारका को हटा दिया जाए नऊज़ु बिल्ला, और सिर्फ कुरान दे दिया जाए और कहा जाए कि नमाज पढ़ो, तो कैसे नमाज पढ़ेंगे भाई, कैसे नमाज पढ़ेंगे, क्या तरीका होगा नमाज पढ़ने का। कुरान कहता है रुकू करो, रुकू के माने झुकने के हैं, तो कोई आदमी सामने झुकने के बजाय पीछे झुक जाए, दाएं झुक जाए, बाएं झुक जाए, योगा करने लगे, कहने लगे मैंने रुकू कर लिया है, झुकने का हुक्म है, मैंने रुकू पर के लफ्ज पर अमल कर लिया, झुक गया मैं, तो कोई उसको नहीं रोक सकता भाई, वो तो उसके अल्फाज पर अमल कर रहा है। तो बात यह है कि सिर्फ अल्फाज से सीखा नहीं जा सकता, शख्सियत ज़रूरी होती है, उस शख्सियत के ज़रिए से सीखा जाता है। आदमी माहिर बावर्ची बनता है तो बावर्ची के साथ बैठ के बनता है। और बाज़ औक़ात आदमी ज़्यादा पढ़ा हुआ नहीं होता किताबें, मगर माहिर लोगों के साथ रहता है तो इतना माहिर बन जाता है कि पढ़े लिखे भी बाज़ औक़ात पीछे हो जाते हैं उसको। मगर ऐसा हमेशा नहीं होता, ऐसा कहीं कहीं होता है ऐसा, और अगर वो पढ़ा लिखा रहे तो हो सकता है और ज़्यादा तरक्की करे। हाँ, अब बाज़ हकीमों को आप देखेंगे कि भाई उन्होंने बाज़ हकीमों की लंबी सोहबत इख्तियार की और फिर इतने माहिर बन गए कि कुछ पूछिए मत, बड़ी महारत हासिल हो गई। तो अल्लाह ताला का ये निज़ाम रहा है कि अल्लाह ताला ने हमेशा किताब के साथ पैगंबर ज़रूर रवाना फरमाया अल्लाह ताला ने, और ज़ाहिर है कि अब आखिरी नबी तो ऐसे हैं कि अब इनके बाद कोई नबी आने वाला नहीं है दुनिया में, तो अल्लाह ताला ने आपको एक कामिल और मुकम्मल नमूना बनाया। हर ज़माने के लिए पैगंबर नमूना है और पैगंबरों के नायबीन और वारिसीन नमूना हैं, और अब सबसे आखिरी पैगंबर आ रहे हैं और कयामत तक के लिए है उनकी नबूवत, और उनके बाद कोई पैगंबर आने वाले नहीं है, कोई किताब आने वाली नहीं है, कोई वही आसमान से उतरने वाली नहीं है। तो जाहिर है कि हिकमत का लाजमी तकाजा ये था कि अब जो शख्सियत हो उन शख्सियत की ज़िंदगी ऐसा कामिल मुकम्मल नमूना बने कि जो तमाम इंसानों के लिए काफ़ी हो जाए और उनकी ज़रूरतों को पूरा करे, उनकी दीनी रूहानी रहबरी के लिए काफ़ी हो जाए। अल्लाह ने उसके लिए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुंतखब फरमाया। हज़रत मौलाना सैयद सुलेमान नदवी रहमतुल्लाह अलैह की एक किताब है, किताब क्या है, हज़रत मौलाना सैयद सुलेमान नदवी के खुतबात हैं। अल्लाह ताला जिससे जो काम ले ले, अजम में पैदा होने वाले किसी शख्स से अल्लाह बड़ा से बड़ा काम ले ले। हज़रत मौलाना सैयद अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह हज़रत अभी इस दुनिया से चंद बरसों पहले तशरीफ़ ले गए, तो हज़रत ने अपनी जवानी की उम्र में किताब लिखी थी, 25 साल की उम्र में लिखी थी हज़रत ने किताब, और वो किताब अरबी में लिखी थी। उस किताब का नाम था मादा खसीर अल आलम बिन हिताति अल मुस्लिमीन। पूरी दुनिया में ये रोना रोया जा रहा था, खुद मुसलमान रो रहे थे। क्या रोना रो रहे थे कि भाई हमारा जवाल हो गया, बहुत नुकसान हो गया, हुकूमतें चली गई हमारी, खिलाफत ख़त्म हो गई हमारी, दुनिया में हमारा जो उरूज था वो जवाल का शिकार हो गया। तो सारी दुनिया इसके ऊपर रबावेला कर रही थी, मुसलमान भी इस पे गम कर रहे थे। हज़रत मौलाना अली मियां ने कलम उठाया और एक ऐसे उनवान पे लिखा कि दुनिया हैरत में रह गई। हज़रत मौलाना ने लिखा कि मुसलमानों के जवाल से पूरी दुनिया को क्या नुकसान पहुंचा है, मुसलमानों के जवाल से मुसलमानों को क्या नुकसान पहुंचा, ये सवाल नहीं है। सवाल ये है कि मुसलमानों के जवाल से पूरी दुनिया को क्या नुकसान पहुंचा है। मादा खसर अलम बिन हितमसलिमीन, मुसलमानों के इनहिताक से दुनिया को क्या खसारा हुआ, क्या नुकसान हुआ। फिर उर्दू में उस किताब का नाम है इंसानी दुनिया पर मुसलमानों के अरूज जवाल का असर, यह थोड़ा लंबा नाम है, और अंग्रेजी में इस्लाम एंड द वर्ल्ड। मैं इसलिए भी जिक्र कर रहा हूँ इन बातों को कि जिन लोगों ने क्विज में हिस्सा लिया है मैं उनको मुतवज्जे करना चाह रहा हूँ कि वो इन किताबों को पढ़ें, सीरत की किताब को भी पढ़ें और हज़रत मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह अलैह की इस किताब को भी पढ़ें। जो लोग पढ़े लिखे हैं, जो अंग्रेज़ी में आगे तक पढ़े हुए हैं, ग्रेजुएट हैं, वो ज़रूर पढ़ें वो इन किताबों को। तो हज़रत मौलाना अली मियां ने 25 साल की उम्र में किताब लिखी, तो आलम अरब हैरत में था, और अरबी ज़बान उसकी ऐसी थी अरबी के उलमाए अरब को यकीन नहीं आता था कि हिंदुस्तान में पैदा होने वाले किसी 25 बरस के नौजवान ने ये किताब लिखी है। अल्लाह हू अकबर। और वो किताब जब आई
बाजार में, तो फिर उसके बाद मशहूर हुई तो आलम अरब की यूनिवर्सिटियों में दाखिले निसाब हुई। तो बहुत पढ़ने की किताब है, उलमा को भी पढ़ने की किताब है। अभी मैंने हजरत मौलाना अली मियां की एक किताब पढ़ी है, वो है सूरह कहफ की के मुताले में समझिए, अरबी जबान में उसका नाम है तअम्मुलात फी सूरतिल कहफ, और उर्दू में उसका नाम है मारक ईमान व मादियत। कि भाई दज्जाली फितने का तौर सूरह कहफ में क्या है आखिर, यह हजरत मौलाना ने बयान फरमाया उसमें। तो बहरहाल हजरत मौलाना ने उस वक्त ऐसी किताब लिखी, अल्लाह ताला जिससे जो चाहे काम ले। तो ऐसे ही हजरत सैयद सुलेमान नदवी रहमतुल्लाह अलैह से भी अल्लाह ताला ने कुछ खुतबात कहलवा दिए। मद्रास में खुतबात दिए थे, सीरत पर लेक्चर थे, 8 लेक्चर दिए उन्होंने, और वो खुतबात मद्रास के नाम से शाये हुए, और अंग्रेजी में उसका नाम है मोहम्मद द आइडियल प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो वो भी जरूर पढ़ना चाहिए। अल्लामा सैयद सुलेमान नदवी ने उस किताब के अंदर, उन खुतबात के अंदर ये बताया है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी जैसा नमूना है, मॉडल है, उसवा है, आइडियल है, दुनिया में किसी की शख्सियत नहीं हो सकती। और यह बात उन्होंने अकीदत और मोहब्बत की बुनियाद पर नहीं कही है, बल्कि यह बात उन्होंने तहकीक की बुनियाद पर कही है, मेयारात की बुनियाद पर कही है, कसौटी पर परख कर बताया है। चुनांचे आप सुनते भी रहते हैं कि एक गैर मुस्लिम अंग्रेज ने जब एक किताब लिखी दुनिया की 100 बड़ी शख्सियतों के मुतालिक, तो उसकी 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 शहादत कोई बुनियाद नहीं है हमारे लिए, लेकिन बहरहाल वो भी एक ताईद है, अल्फ़ज़ल मा शहीद बिहिल आदा का मिसदाक है। तो उसने भी अकीदत मोहब्बत की बुनियाद पे नहीं, उसके जो मेयारात थे उन मेयारात की बुनियाद पे उसने ये कहा कि इस फहरिस्त में सबसे पहला नंबर अगर किसी को मिल सकता है तो वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिल सकता है। तो अल्लामा सैयद सुलेमान नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने भी उस किताब के अंदर ये बताया कि अकीदत और मोहब्बत की बुनियादों पर नहीं है, बल्कि तहकीक की बुनियादों पर हम ये कह सकते हैं कि हुजूर से बढ़ के किसी की जिंदगी उसवा नहीं हो सकती, नमूना नहीं हो सकती, मॉडल नहीं हो सकती। इतनी कामिल और मुकम्मल जिंदगी किसी की नहीं है, इतनी जामे जिंदगी किसी की नहीं है, तारीखी एतबार से इतनी महफूज जिंदगी किसी की नहीं है, इतनी प्रैक्टिकल और अमली जिंदगी किसी की नहीं है दुनिया में जितनी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो आपकी सीरत मुबारका की यह अहमियत है, यह मकाम है, इस वजह से उसको जानना हर मुसलमान के लिए जरूरी है। यह जो सीरत क्विज है यह आपके लिए एक जीना है, एक सीढ़ी है। मैं नहीं कहता यह गलत है, मगर मैं ये जरूर कहता हूं कि यह काफी नहीं है। यह आपको सिर्फ चस्का लगाने के लिए है, आपको मजा लगाने के लिए है, आपको जोड़ने के लिए है, बाकी यह काफी नहीं है आपके लिए। मैं क्विज में और सीरत के तसलसल से मुताले में जो फर्क है उसके ऊपर बहुत जोर देता हूं, और वो बात मैं अक्सर अर्ज करता रहता हूं, क्योंकि मैं देख रहा हूं कि बाज़े लोग क्विज ही में नंबर हासिल करते जा रहे हैं, और एक के बाद एक क्विज चल रहा है और इनामात लेते जा रहे हैं, मगर पढ़ रहे नहीं। भाई असल मकसद तो वो है, आपको सीरत से जोड़ना है। आप याद रखिए कि आपने सवालात के जवाबात याद कर लिए, सही जवाबात दे दिए, आपको उस पर इनाम मिल गया, मालूमात का आपको फायदा हो गया जरूर, लेकिन दीन के तमाम उलूम का मामला ऐसा ही है और सीरत का मामला भी ऐसा ही है कि मालूमात मकसूद नहीं है, कुछ और मकसूद है। सीरत के मुताले से क्या मकसूद है? सीरत के मुताले से मकसूद यह है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मारिफत हासिल हो। आपकी मारिफत हासिल होगी तो आपकी मोहब्बत होगी, आपकी मोहब्बत और अजमत जब गालिब आ जाएगी तो आपका इत्तबा आसान हो जाएगा। यह है मकसूद सीरत का, मालूमात मकसूद नहीं है। सीरत को इस तरह से जानो कि हुजूर की मोहब्बत पैदा हो, हुजूर की मोहब्बत दिल के अंदर बढ़े, और यह फायदा उस वक्त होगा जब आप तसलसल से सीरत पढ़ेंगे, चाहे आप वो छोटी से छोटी किताब क्यों ना पढ़ें। नूरानी कायदे के लेवल पे हकीम शराफ हुसैन रहीमाबादी की अल्लाह के रसूल के नाम से जो छोटी किताब है नूरानी कायदे के साइज की, वो भी अगर शुरू से लेके आखिर तक कोई बच्चा पढ़े तो उसके अंदर हुजूर की मोहब्बत पैदा होगी, उसके अंदर ईमानी जज्बा पैदा होगा। फिर उसके बाद रहमत आलम पढ़े सैयद सुलेमान नदवी की, सीरत सैयदुल मुरसलीन पढ़े, सीरत खातमुल अंबिया पढ़े, और हमारे हुजूर पढ़े अहमदुल्ला तस्लीम साहिबा की, और फिर मौलाना अली मियां की सीरत रसूल अकरम पढ़े, रहमत आलम पढ़े,
और बहुत मौलाना इदरीस कांदलवी की सीरत मुस्तफ़ा पढ़े। आदमी जब इन किताबों को छोटे से लेकर, मैंने मुतवस्तित दर्जे तक की किताबें बताई हैं आपको, इन किताबों को आप जब आप तसलसल से पढ़ते हैं, आप यूँ पढ़ते हैं कि हुजूर इस दुनिया में तशरीफ लाए, आपकी विलादत हुई, आपकी विलादत के वक्त बहुत से अनवार जाहिर हुए, बहुत सी बरकतें जाहिर हुई, और जिनको घर वालों ने और खानदान वालों ने अपनी आंखों से देखा। फिर उसके बाद आपने बचपन में दूध पीने के लिए आपको ले जाया गया बनू साद में, तो हजरत हलीमा जब आपको लेके गई तो उस वक्त भी बरकतें जाहिर हुई। हजरत हलीमा ने इस यतीम बच्चे को आखिरी दर्जे में ले लिया था कि कोई और बच्चा नहीं मिला, चलो इसी को लेके जाएं, मगर उनकी जो सवारी कमजोर थी आते वक्त में, जब हुजूर को लेके वापस होने लगी तो वो कमजोर सवारी ताकतवर हो गई और सुस्त रफ्तार तेज रफ्तार बन गई, और जो जिस जानवर के थन से दूध नहीं निकलता था उसके थन से दूध निकलने लगा, वो रहमतें बरकतें जाहिर होने लगी कि कुछ पूछिए मत। सब हैरत में रह गए। कबीले के लोग कहने लगे कि हलीमा तुमने तो बहुत ही मुबारक शख्सियत को और मुबारक जात को तुमने पा लिया है। फिर हुजूर ने वहां बचपन गुजारा, फिर मुख्तलिफ वाकयात हैं, फिर मक्के मुकर्रमा आए, बचपन गुजारा, आपने बकरियां भी चराई हैं, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवान हुए, आपने तिजारत फरमाई, आपने निकाह फरमाया, आपकी औलादें हुई, फिर 40 साल की उम्र के करीब पहुंचे तो इबादत का जज्बा गालिब हो गया, फिर आप गारे हिरा में इबादत फरमाने लगे, फिर आखिरी पैगंबर पर आखिरी वही का नुजूल शुरू हुआ और जिब्राईल अमीन रूहुल कुदुस आए, फिर उसके बाद आप हजरत खदीजा के पास आए और जो कुछ वाकयात पेश आए, फिर उसके बाद आपने नबूवत का ऐलान फरमाया, फिर 3 साल के बाद अलानिया ऐलान फरमाया, फिर आपको तकलीफें दी गई, जिन्होंने आपकी पैदाइश की खबर सुन के खबर देने वाली बांदी को अपनी उंगली के इशारे से आजाद कर दिया था, आज उसके हाथ में पत्थर थे इस वजह से कि हुजूर अपनी जबान मुबारक से ये फरमा रहे थे, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं है, कोई माबूद नहीं है, तो उनको नजर आया कि सारे बुत टूट रहे हैं, उनको अपनी आंखों से ऐसा नजर महसूस हुआ कि गोया काबतुल्ला के अतराफ रखे हुए बुत धड़ाम से गिर रहे हैं, और यह बात उनके लिए गवारा नहीं थी, तो उन्होंने अपने हाथों में पत्थर उठा लिए, अपने जबानों पर उन्होंने गालियां ले आई और हुजूर को बुरा भला कहने लगे। फिर मक्का दुश्मन हो गया, मक्के वाले दुश्मन हो गए, सहाबा ने हिजरत की, हबशा की तरफ हिजरत की, सहाबा को सताया गया, हुजूर को सताया गया। आज हम लोग जाते हैं मगर चूंकि हम लोग सीरत पढ़ते नहीं, और सच्ची बात यह है कि हमको जो ताल्लुक हुजूर की जाते पाक से होना चाहिए वो ताल्लुक नहीं है, जिसकी वजह से हम वहां भी जाते हैं तो हमें सीरत याद नहीं आती, क्योंकि सीरत पढ़ते नहीं। हम लोग हज के प्रोग्रामों में भी ये कहा करते हैं कि भाई मसाइल के साथ साथ सीरत भी पढ़ के जाओ, ताकि वहां जाके हुजूर की मुबारक जिंदगी याद आए। आज सहने हरम के जिस ठंडे ठंडे संगे मरमर पे हम तवाफ करते हैं, जो कभी सख्त गर्मा के मौसम में भी कभी गर्म नहीं होता, हुजूर का जमाना तो बहुत ऊंची बात है। हमारे बाप दादाओं ने जब हज किए तो उनके पैरों में छाले पड़ते थे वहां तवाफ करते हुए, आज हम ठंडे ठंडे संगे मरमर पे तवाफ करते हैं, सख्त गर्मी में भी पैर नहीं जलता हमारा, और अतराफ से पानी की फुहारें पड़ती रहती हैं, और पीने के लिए जमजम मिला करता है, ये हमारे बाप दादाओं को भी नहीं मिला, हमारे वालिदैन ने हज किए तो उनको नहीं मिला ये। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने की तो बात ही क्या है, तो हुजूर का वो जमाना वो तो याद नहीं आता हमको, हमको सड़कें नजर आती हैं, पुल नजर आते हैं, बिल्डिंगें नजर आती हैं। आज हम हुजूर के सदके में वहां जाके खाते हैं और इतना अच्छा खाते हैं कि अपने घरों में भी नहीं खाते उतना अच्छा, इतनी बेहतरीन चीजें मिलती हैं कि अपने घरों में भी उतनी अच्छी चीजें हमको नहीं मिलती। मगर कभी मक्के की यही वो गलियां थी जहां कभी कचरा फेंका जाता था, कभी कांटे बिछाए जाते थे, कभी पत्थर मारे जाते थे, तो हुजूर की कोई देखभाल करने वाला नहीं होता था, और हुजूर की छोटी छोटी साहिबजादियां आके आपके मुबारक चेहरे से खून पोंछती थी और आपके चेहरे पे पानी छिड़कती थी, और यही वो मक्के की गलियां हैं जहां बिलाल और खब्बाब और खुबैब जमीन पर लिटाए गए और घसीटे गए और अंगारों पर लिटाया गया। आज उनके सदके में हमें ईमान मिला। वारिस और हमें नजर आता है तो नऊज़ु बिल्लाह हम ऐसे देख के आते हैं जैसे आसारे कदीमा देख लिए, मगर हमें यह एहसास नहीं होता कि जिस जाते गिरामी ने यहां 3 दिन रात छुप के गुजारे हैं उनके सदके में हमें यह ईमान मिला है।
उनके सबके में हमें ईमान मिला है। हमको तो कभी जिंदगी में 3 घंटे भी कहीं छुपने की नौबत नहीं आई है। और ऐसे ही ताइफ जाते हैं तो ताइफ में वहां पर अंगूर मिलते हैं और बहुत मीठे और बड़े बड़े अंगूर होते हैं। और बताया जाता है कि ये वो मस्जिद है जहां बैठ के हुजूर ने अंगूर तनावुल फरमाए थे। तो हम भी अंगूर खाते हैं, लेकिन हमें ये याद करने का मौका है कि जिस जाते गिरामी ने यहां अंगूर खाए थे और उनके सत्ते में आज हम खा रहे हैं, उन्होंने पहले अंगूर नहीं खाए, पहले पत्थर खाए थे फिर अंगूर खाए थे। तो ये है वो सीरत जो हमें याद आनी चाहिए, मगर हज को जाके भी याद नहीं आती, मक्के में भी याद नहीं आती, मदीने में भी याद नहीं आती, क्योंकि हमने सीरत को पढ़ा ही नहीं है। जिंदगी का बड़ा हिस्सा गुजर गया, अखबारों के लाखों सफे चाट लिए, मगर हुजूर की मुबारक जिंदगी पे कोई किताब नहीं पढ़ी। उम्र खत्म हो गई। हज को जाने वाले उमूमन बड़ी उम्र के लोग होते हैं। भाई इतनी बड़ी उम्र हो गई, क्या किया अब तक? अब तक हुजूर की सीरत पे कोई किताब पढ़ी है? तो पूरी जिंदगी खत्म हो रही है मगर हुजूर की सीरत पे कोई किताब नहीं पढ़ी। अखबार का नागा नहीं होता मगर हुजूर की सीरत नहीं पढ़ी। आज हमारे घरों में किताबें नहीं रही। और आप ये भी अच्छी तरह समझ लीजिए कि ये जो वसाइल हैं, ये वसाइल इनके गलत इस्तेमाल के बजाय इनका सही इस्तेमाल ये जरूरी है, ये मुफीद है। लेकिन जो फायदा किताब पढ़ने का होता है, जो फायदा किसी शख्सियत के सामने बैठने का होता है, वो फायदा कभी इन चीजों से हासिल नहीं होता है। जो किसी शख्सियत के सामने बैठ करके और जो किताब पढ़ करके जो फायदा मिलता है, वो फायदा इन चीजों से नहीं मिलता है। और कुछ ना होने से कुछ होना बेहतर है और जरूरी भी है। जैसे अभी मौलाना ने भी बताया कि वो नौजवान जो लंदन में है, कनाडा में है, उनको दीन के बुनियादी मसाइल नहीं मालूम है, इन वसाइल और ज़राए से उन्होंने उनकी मालूमात हासिल कर ली, अहकाम का इल्म हासिल कर लिया। बहुत अच्छी बात है, बहुत काबिले तारीफ बात है, मगर हमको किताब पढ़ने की जरूरत है, किताबें पढ़ने की जरूरत है। हमारे घरों में किताबें नहीं रही हैं, हमारे शेल्फों में अब गुड़ियां हैं रखी हुई और कारें हैं और स्कूटर हैं और बाजों के नजदीक तो मुजस्मे और तस्वीरें रखी हुई हैं, मगर अगर कुछ किताबें थी भी हमारे अब्बा की, हमारे दादा की, तो उसको खामोशी से ले जाके मस्जिद में रख के आना है। साहब इसका कुछ भी कर लो, मेरे घर में टीवी के वास्ते जगह है मगर किताबों के वास्ते जगह नहीं है। आज हमारे घरों में नहीं है उसके लिए जगह। आज हम किताब नहीं पढ़ते, हम सीरत नहीं पढ़ते तो जिंदगी गुजर रही है, सीरत नहीं पढ़ी। हमारे बच्चों ने बचपन से लेकर के जवानी तक 2.5-3 साल की उम्र से लेकर 25-30 साल की उम्र तक रोटी के चंद टुकड़े कमाने के लिए, लिबास की चंद चिंदियां कमाने के लिए किताबों का जो बोझ अपनी पीठ के ऊपर उठाया है, उसको तोला जाए तो मनोवजन हो जाएगा। मगर उस नौजवान से पूछो कि हुजूर की सीरत पे कोई किताब पढ़ी है, तो मालूम होता है कि अब तक हुजूर की सीरत पे कोई किताब नहीं पढ़ी है। ये बहुत अफसोस की बात है, बहुत कमी की बात है। इस वजह से हमें पढ़ना चाहिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सीरत का मुताला करना चाहिए। तो ये जो क्वीज है, ये आपके लिए एक जीना है, एक सीढ़ी है, आपको चस्का लगाया जा रहा है, आपको जोड़ा जा रहा है। बाकी आपको पढ़ना है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सीरत पढ़ना है। बच्चों को, बड़ों को, छोटों को, बड़ों को, सबको पढ़ना है, हमारी औरतों को भी पढ़ना है। अफसोस की बात यह है कि आज हम दीन से दूर हुए, इल्म से दूर हुए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से नाशना हुए, उनके एहसानात का हमको एहसास नहीं रहा। तो आज उसका नतीजा यह है कि हमारे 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 जिस्म पर मुसलमानों जैसा लिबास है, मगर हमारे दिल के अंदर शकूक और शुबहात हैं। हमारी औरतों का भी, हमारी बच्चियों का नौजवान हाल यह है कि उनके जिस्म पर बुरका है किसी वजह से, क्योंकि उनको उतारने की हिम्मत नहीं है, मगर उनके दिलों के अंदर शकूक और शुबहात के जरासीम है, शकूक और शुबहात के जरासीम है। उन्होंने जाना नहीं हुजूर ने क्या दिया इस दुनिया को। आज दुनिया में एक फितना है, इस्तलाहात का फितना। और हजरत मौलाना अली मियां ने भी मारका ईमान और मादियत में इसको जिक्र फरमाया है। बाज़ अरब उलमा ने मजामीन भी लिखे हैं इस पे कि फितनतुल मुस्तलाहात। ये जमाना ऐसा है कि इसमें औरतों की आजादी का एक नारा है, मिसाल के तौर पर फिक्र की आजादी का, राय की आजादी का, और इसी तरह हुकूक इंसानी का, ये सब इस्तलाहात के फितने हैं। और ये सारा जहर स्कूली तालीम में बिल्कुल नीचे से दिया जा रहा है, बिल्कुल नीचे से। जहन ऐसे बन रहे हैं कि जिसकी वजह से वो जहन पूरी तरह से तैयार हो जाते हैं इल्हाद के और कुफ्र के और शकूक और शुबहात के जरासीम को कबूल करने के लिए। तो आज उसका नतीजा ये हो गया है कि ऊपर से तो लिबास मुसलमानों जैसा है और बुरका मुसलमानों जैसा है, मगर दिलों के अंदर, हमारे बच्चों के दिलों में, हमारी बच्चियों के दिलों में, नौजवान नस्लों के दिलों में शकूक और शुबहात ने डेरे जमा लिए हैं। उन्होंने पढ़ा नहीं, उनको मालूम नहीं हुजूर का क्या एहसान है।
वो अगर पढ़े लिखे हैं और पढ़े लिखे होने, पढ़े लिखों को भी पढ़ा लिखा बनने की जरूरत है मजीद, क्योंकि एक बात मैं ये अर्ज करता रहता हूं और हकीकत है कि इस जमाने में कुछ निजामे तालीम ऐसा हो गया है कि सिर्फ नौकरी करने वाले तैयार किए जा रहे हैं, पढ़े लिखे कम तैयार किए जा रहे हैं, नौकरी करने वाले, समझिए मेरी बात को। हमारे एक साथी जो जिन्होंने हमारे पास बड़ी उम्र में आलिम कोर्स किया है और असली तालीम भी पाए हुए हैं, एक मरतबा सफर में कहने लगे ये जो पढ़े लिखे नजर आते हैं आजकल ये व्हाइट कॉलर लेबर हैं, ये व्हाइट कॉलर लेबर हैं, यानी ये मुअज्जज किस्म के मजदूर हैं, ये एक कम दर्जे का मजदूर होता है, ये जरा सफेद पोश मजदूर हैं ये, लेकिन इनको सिवाय अपनी कमाई की लाइन के कुछ नहीं मालूम है। तो उसका एक असर क्या है, उसका एक असर यह है कि आज बहुत से पढ़े लिखे ऐसे हैं कि जो अच्छी अच्छी कमाई करते हैं, 50,000 1,00,000 रुपए माहाना कमाते हैं, मगर कोई एक जबान उनको ऐसी नहीं आती कि जिसमें वो मेयारी किताबों का मुताला कर सकें। अखबार पढ़ना अलग चीज है और अच्छा लिटरेचर पढ़ना अलग चीज है, अखबार पढ़ना अलग चीज है, अच्छा लिटरेचर पढ़ना अलग चीज है। अखबार जरूर पढ़ लेते होंगे, बोल लेते होंगे, बोलचाल बहुत अच्छी होगी अंग्रेजी की उनकी, मगर एक जबान भी ऐसी नहीं आती उनको कि जिसमें वो कोई अच्छा लिटरेचर पढ़ सकें, मेयारी किताबें पढ़ सकें। ये अफसोस की बात है, इस वजह से हम सबको फिक्र करने की जरूरत है इसकी। चाहे कोई जबान आए आपको, चाहे आपको उर्दू आए, चाहे आपको अंग्रेजी आए, चाहे आपको तेलुगु आए, चाहे आपको हिंदी आए, आपको एक जबान इतनी मेयारी आना चाहिए कि जिसमें आप अच्छी किताबों का मुताला कर सकें। तो मैं आप लोगों को मुतवज्जे करता हूं इस बात की तरफ कि अब आप आगे बढ़ें, आप इस सीढ़ी के ऊपर रुक न जाएं, आप अपनी मंजिल की तरफ आगे बढ़ें और आप सीरत का मुताला करें। यह हमारे लिए सरचश्मे हिदायत है और इंसानियत की नजात का सामान इसी के अंदर है। आप पढ़ें जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सीरत को, और आपसे पहले जो जाहिलियत का दौर था और आपके आने से इंसानी दुनिया पर क्या असरात पड़े, ये दुनिया में जो कुछ रौनक नजर आ रही है, ये आपको बागो बहार नजर आ रहा है, ये सब जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत का सदका और तुफैल है। वो ना होते तो ये बहारें नजर ना आती आपको, ये सब उनके तुफैल में है। तो उनकी सीरत पढ़ना एक मुसलमान के लिए लाजिम है, जरूरी है, और इतना इल्म हासिल करे कि सबसे पहले अपना ईमान महफूज हो, अपने बच्चों को पढ़ाओ सीरत ताकि उनका दीन और ईमान महफूज रहे। अंबिया की सीरत पढ़ाओ, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ाओ, और बिलखुसूस इस मुल्क के माहौल में अर्ज करता रहता हूं मैं कि इस मुल्क के माहौल में हमारे बच्चे अगर हजरत इब्राहिम की सीरत को पढ़ लेंगे, हजरत नूह की सीरत को पढ़ लेंगे, और वो किस्सा उनके दिलों में रच बस जाएगा। यह जरूरत है, मकातिब चलाने के सिलसिले में भी ये बात तवज्जो तलब है कि हमारे बच्चों को किस्से सुनाए जाएं, हफ्ते में एक आध बार, अंग्रेजी में स्टोरी टेलर बोलते हैं गालिबन, तो वो तैयार होने की जरूरत है, कहानी कहने वाले जो बच्चों के लेवल से कह सकें। हमारे स्कूलों में हैं ऐसी टीचर्स मगर हमारे मकातिब में नहीं है, तो हमको मकातिब में भी जरूरत है कि जो बच्चों को बच्चों के लेवल से अंबिया के किस्से सुनाएं, सहाबा के किस्से सुनाएं। पहले ये काम हमारे घर की औरतें किया करती थी, पहले फोन नहीं था, रेडियो भी नहीं था, पहले टीवी तो बहुत दूर की बात है। अब ये जब से आया है तो जिंदगी बदल गई और तौर तरीके बदल गए, वरना माएं और दादियां और नानियां और घर की बड़ी बूढ़ी औरतें वो कहानियां सुनाया करती थी, उन कहानियों के अंदर तरबियत भी होती थी, उसमें किस्से भी होते थे, नेक लोगों के होते थे, अंबिया के होते थे, और उनसे तरबियत होती थी बच्चों की। आज वो तरबियत नहीं है, तो हम अपने बच्चों को भी पढ़ाएं और बच्चों के लेवल से पढ़ाएं, मकातिब में भी पढ़ाएं, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत है और दीगर अंबिया की सीरत है, और इस मुल्क के माहौल में जहां पर हमारे बच्चों को शिर्क में मुबतला करने की पूरी पूरी कोशिश हो रही है, अगर हमारे बच्चों ने हजरत इब्राहिम और हजरत नूह की सीरत को पढ़ लिया और उनके किस्से को अपने दिल में रचा बसा लिया, तो इंशाल्लाह हमारा बच्चा शिर्क के जरासीम से कभी मुतासिर नहीं होगा। लेकिन अगर हमने अपने बच्चों को यह नहीं पढ़ाया, सिर्फ नाजरा कुरान पढ़ा दिया, वो भी कभी तजवीद के साथ है और अक्सर तो बगैर तजवीद के है, और ज्यादा से ज्यादा 10 सूरे जबानी याद करा दिए, ज्यादा से ज्यादा नमाज रटा दी, इतना उनका ईमान बचाने के लिए काफी नहीं है, उनको उनकी जहन साजी नहीं हुई, उनका ईमान नहीं बना, तो फिर खुदा ना खास्ता वो किसी और प्रोपेगंडे से मुतासिर हो सकते हैं, किसी और गुमराही के रास्ते पे जा सकते हैं वो।